الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور حاضرین جمعہ اللہ تعالی ہر قسم کی تعریف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر ایک عبادت اور میری اور آپ کی ہر قسم کی بندگی کا مستحق اکیلا مستحق رب ذوالجلال جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کی سب سے اہم مصروفیت ہے اور جس کی بندگی میں کمال کے درجے کو پانا ہماری اور آپ کی زندگی کی کوشش کا محور ہے بنیاد ہے اور جس کی بندگی میں زندگی کو گزار لینا میرا اور آپ کا اس دنیا کے اندر سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جو پوری کائنات کے لیے نبی و رسول بنا کر بھیجے گئے انبیاء کے سلسلے کی آخری کڑی بن کر دنیا میں تشریف لائے آپ نے اللہ تعالیٰ کے ہر ایک پیغام کو بڑی وضاحت کے ساتھ امت تک پہنچایا تاکہ ہم اور آپ اس دنیا کے اندر بندگی کا جو امتحان دے رہے ہیں اس میں بہتر نتیجے کو حاصل کرنے والے بن سکیں اللہ تعالیٰ کی نظر میں کامیاب اور کامران بن کر اس دنیا میں بھی سرخرو ہو جائیں اور آخرت میں بھی کامیابی سے ہم کنار ہو جائیں حاضرین جمعہ خطبات جمعہ جو مسلسل آپ سنتے آ رہے ہیں ان خطبات میں ہماری اور آپ کی جو عبادات یا عبادتیں ہیں
इन इबादतों में हम और आप जो गलतियां या कोताहियां कर रहे हैं, जिनका हम शिकार हैं, जहां जहां गफलत हमसे हो रही है, गलती हम और आप कर रहे हैं, उनकी तरफ इशारा करके खुद को और आपको ये याद दहानी करवाने की कोशिश की जा रही है कि हम अपनी इबादात को संभालें, अपनी इबादात को संवारेंगे तो इन इबादतों का संवारना हमारी और आपकी दुनिया के दीगर मामलात को संभालने की पहली बुनियाद बन जाएगा। आज इसी सिलसिले का एक आखिरी मौदू, एक आखिरी मसला आप हजरात के सामने जिक्र करना है। ये मौदू है हमारी और आपकी ज़िंदगी में जो कल्बी इबादतें हैं, दिल से की जाने वाली जो इबादतें हैं, उनसे गफलत का पाया जाना। दिल की इबादत या दिल से अंजाम पाने वाली नेकियां, या दूसरे अल्फाज में कल्बी इबादतें, इस्लामी शरीयत का सिखाया हुआ बहुत बड़ा जो है बाब है, बड़ा ही अहम बाब है। आपको पता है कि ईमान अमल ईमान का हिस्सा है, और अमल जो आदमी करता है हाथ से करता है, जबान से करता है, अपनी आंखों से करता है, अपने कदमों से चलकर जाता है, और हर एक का अमल दूसरे से मुख्तलिफ है। लेकिन जो बात हम और आपको जानना है वो ये कि इस्लामी शरीयत ने हम और आपको ये सिखलाया बतलाया है कि जिस तरह आंखों का अमल देखना है, जिस तरह हाथ का अमल पकड़ना या छूना महसूस करना है, जबान का अमल बोलना है, और हमारे और आपके कदमों का अमल चल कर जाना है, और इसमें हम और आपको इबादत करनी है, हमारे कदमों को भी हमें इबादत की राह पे लगाना है, हमारे हाथ, हमारी जबान, हमारी आंख, गर्ज ये कि हमारे अपने जाहिरी जितने अज़ा हैं इनसे जो भी अमल होता है उसको अल्लाह ताला की बंदगी की राह पे लगाना है। बिल्कुल ऐसा ही एक मैदान है हमारे और आपके दिल के अमाल, कल्बी अमाल, दिल की इबादतें। इस्लामी शरीयत ने कल्ब के जो अमाल हैं, दिल के जो अमाल हैं, दिल के जो काम हैं, उनको भी अल्लाह तबारक व तआला ने बड़ी अहमियत दी है और बड़ी फजीलत उसकी बयान की है। और हमारे और आपके समाज में एक बड़ा अहम मामला ये है कि हमने इबादत उन्हीं इबादतों को समझा है जिनके अंदर जिस्म का दखल हो, जिन अमाल के अंदर हमारे और आपके जिस्म का दखल हो, हरकत व सकनात नजर आते हो, हमने उन्हीं को सिर्फ इबादत समझा हुआ है, जबकि ये भी इबादतें हैं। और इन इबादतों के साथ साथ हमारे और आपके दिल के भी अमाल हैं, कल्ब के भी अमाल हैं, दिल की भी इबादतें हैं जो हम और आपको अंजाम देनी चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत है कि नबी अलैहि सल्लतु वस्सलाम ने फरमाया, इन्ना अल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम व अमवालिकुम वलकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम। अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी शक्ल व सूरत को, तुम्हारी मालो दौलत को नहीं देखता है, अल्लाह तबारक व तआला तो तुम्हारे दिलों को देखता है, तुम्हारे अमाल को अल्लाह तबारक व तआला देखता है। हाजिने गिरामी, जो बात आज मैं आपके सामने रखना चाहता हूं वो यही है कि हम और आप कल्बी अमाल, दिल से होने वाले जो अमाल, दिल से होने वाली जो नेकियां हैं, इन नेकियों की तरफ तवज्जो दें, इन नेकियों को संवारने संभालने की कोशिश करें। आप यकीन जानें हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर इबादतों के बाब में बहुत बड़ा खला है, वो है हमारे और आपकी कल्बी इबादतों से दूरी, कल्बी इबादतों से ला इल्मी, ना वाकिफियत, जिसके नतीजे में हम और आप बहुत बड़े खसारे और बहुत बड़े घाटे से दो चार हैं। कल्बी अमाल क्या हैं, दिल की इबादतें क्या हैं, इनको समझना बहुत जरूरी है। दो किस्म की इबादतें मैं आपके सामने रखता हूं, दो हिस्सों में बांटकर इस मसले को रखता हूं। सबसे पहली चीज तो ये कि हम अपने दूसरे आजा से, अपने हाथ, अपने पैर, अपनी जबान, अपनी आंख या अपने किसी भी उज़्व से हम और आप कोई अमल करते हैं, कोई भी नेकी करते हैं, तो उस अमल का दारो मदार हमारे दिल पर है। यह बात सबसे पहले हम और आपको याद रखनी चाहिए।
अमल हम कोई भी करें, आप नमाज पढ़ रहे हैं, रोजा रख रहे हैं, जकात दे रहे हैं, हज कर रहे हैं, वालिदैन के साथ उसने सुलूक कर रहे हैं, किसी यतीम के सर पे हाथ रख रहे हैं, अल्लाह की राह में माल खर्च कर रहे हैं, या फिर खुद आप अपनी खास जो इबादतें अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, कुरान की तिलावत कर रहे हैं, अमल कोई भी आप करें, लेकिन आपके अमल का दारोमदार आपके दिल की कैफियत पर होता है। आपका दिल उसमें कितना होता है, इस पर आपकी इबादत का दारोमदार होता है। और पिछले खुतबात में यह बात आपके सामने मैं रख चुका हूं कि एक जैसी इबादत करने वाले दो लोग एक जैसा अजर नहीं पाते। वजह यह है कि हर दो आदमी के दिल की कैफियत, किस कदर उसका दिल उस इबादत में लगा हुआ था, इस एतबार से जाहिरी तौर पर यकसा नजर आने वाली इबादत अंजाम के एतबार से यकसान नहीं होती। जिसका दिल जिस कदर ज्यादा इबादत में लगा होता है, वह जिस कदर इखलास के साथ कर रहा है, अल्लाह ताला की तरफ यकसुई जिस कदर उसके अंदर पाई जाती है, उसी कदर उसकी इबादत का दर्जा ऊंचा हो जाता है। और जिस कदर आदमी दिल की गफलत का शिकार हो, नमाज में उसका जिस्म तो खड़ा हो, दिलो दिमाग उसका गायब हो, तो उसकी नमाज का अजर भी वैसे ही जाता रहता है, घटता रहता है। यहां तक कि नबी अलैहिस्सलाम ने यह भी फरमा दिया कि इन्नल्लाह ला यस्तजीबु दुआअन मिन कल्बिन गाफिलिन लाहिन। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो आदमी दुआ करता है, हाथ भी उठे हुए हैं, जबान भी चल रही है, लेकिन दिल गाफिल है, ऐसा गाफिल कि किसी और ही तरफ उसकी तवज्जो है, तो ऐसे आदमी की दुआ अल्लाह ताला सरे से कबूल ही नहीं करता। बाज़ अहले इल्म ने कहा ऐसी इबादत को अल्लाह ताला कबूल नहीं करता है। हाज़िरीन गिरामी, हमारे और आपके अमाल में जो भी हम नेक अमल करते हैं, खुद उसमें दिल की इबादत का एक हिस्सा है। हर अमल, हर नेकी जो हम करते हैं, उसमें हमारे और आपके दिल का एक अमल होता है। हम कोई भी नेकी करें, जब तक उसका दारोमदार हमारे दिल की शिरकत, दिल की हिस्सेदारी पे ना हो, दिल हमारा उसमें शरीक ना हो, और दिल न सिर्फ ये कि शरीक हो बल्कि पूरी तरह शरीक ना हो, तब तक हम अमाल के कमाल को नहीं पा सकते। यही बात नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारोमदार तो नियतों पर है। यह पहली किस्म है जो हम और आपको याद रखनी चाहिए कि हमारी दिल की इबादतें जब हम कहते हैं तो हमारी दिल की इबादतों से मुराद जाहिरी जो भी अमल हम करते हैं, नमाज हो, रोजा हो, जकात हो, हज हो, सदका व खैरात हो, किसी को अच्छी बात बताना हो, या लोगों के साथ हुस्ने सुलूक करना हो, हत्ता के किसी जानवर के साथ भी हम मुआमला करें, अच्छा सुलूक करें, तो फिर हम लोगों को यह बात याद रखनी चाहिए कि इसमें हमारे दिल की भी हिस्सेदारी है, हमारे दिल का भी अमल है। और जिस कदर यह कैफियत उम्दा होगी, आला होगी, बेहतर होगी, उसी कदर ज्यादा यह अमल हमारा ऊंचा होता चला जाएगा। मैं यह बात रुककर आपको बताना चाहूंगा, यह जो दिल की इबादत का तज़किरा आपके सामने हो रहा है, इस सूरत हाल को हम और आप अगर अब संभाल लेंगे तो यही जो इबादतें हम और आप करते हैं, यह छोटी छोटी इबादतें बहुत बड़ी इबादत बन जाएगी। छोटा छोटा अमल बहुत बड़ा अमल बन जाएगा। आप ये बात सुनते हैं, लोग ये कहते हैं पता नहीं अल्लाह ताला को कौन सी नेकी पसंद आ जाए। हमारी जबान में, बोलचाल की जबान में किसी नेकी को मामूली ना समझो, अल्लाह ताला को पता नहीं कौन सा अमल पसंद आ जाए। याद रखें, यह बात ऐसी कोई बात नहीं है कि बाई चांस अल्लाह ताला को यह अमल पसंद कर लेगा। अल्लाह ताला ने एक मामला तय कर दिया है। बात यह है कि अमल जो भी करें, छोटा करें कि बड़ा करें, इस बात की फिक्र करें कि हमारा दिल किस हद तक उसके अंदर शामिल है। कल्बी आमाल में, दिल की इबादतों में सबसे बुनियादी अमल ये नीयत है। ये हमारे और आपके दिल की हाजिरी है। हमारे जिस्म के साथ हमारा दिल भी हाजिर हो तो हमारे जिस्म के साथ हमारा दिल भी इबादत करता है अल्लाह तबारक व तआला की। हाजिरीन गिरामी, मैं ये बात आपके सामने बताना चाहूंगा कि यह मसला ठीक तरह से न समझने की वजह से दिल की ये जो इबादत है जो दीगर अमाल के साथ मिलकर अंजाम पाती है, इसको सही से न समझने के नतीजे में जो गलतियां हमसे हो रही हैं, एक तरफ तो वो लोग हैं जिनकी अक्सरियत है हम और आप सभी उसमें, जो अक्सर जिस्म के साथ तो हाजिर होते हैं लेकिन दिल पूरी तरह हाजिर नहीं होता, और वहीं दूसरी तरफ वो लोग भी हैं जिन्होंने यह समझ लिया कि दिल की इबादत का मतलब यह है कि सिर्फ दिल ही में अमल होना चाहिए, इस जिस्म के दूसरे आज़ा की शिरकत उसमें नहीं हो सकती। नतीजा क्या हुआ? नमाज की बात की, कहा दिल की नमाज हम पढ़ते हैं।
रोजे की बात आई तो कहा दिल का रोजा रखते हैं, कुरान की तिलावत की बात आई कहा दिल ही दिल में पढ़ते रहते हैं, जिक्र का तज़किरा आया कहा दिल ही दिल में वो अल्लाह का जिक्र भी करते हैं। इस्लामी शरीयत में ऐसी कोई इबादत नहीं है, नमाज ऐसी कोई इबादत नहीं जो सिर्फ दिल से पढ़ी जाए, रोजा कोई ऐसी इबादत नहीं जो सिर्फ दिल से रखा जाए, और या ऐसे ही कोई भी नेकी जिनका जिस्मानी हिस्सा भी अल्लाह के नबी ने बताया हो, हज हो, जकात देना हो, कोई भी नेकी जिसमें इंसान के जाहिर का भी दखल हो, उसको बातिन के मरहले तक रोक लेना, सिर्फ दिल तक रोक लेना, ये एक गुमराही है। और वहीं दूसरी तरफ एक और तबका वो भी है जिनमें से बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि भाई मेरा दिल ईमान पर है, मैं दिल से मोमिन हूं, और उसके बाद वो ये समझ लेते हैं कि दिल से मोमिन होने का मतलब ये कि दिल में ईमान रखकर जाहिरी जबान से जो चाहे कहें, अपने आजा से जो चाहे करें, ये भी लोगों की तरफ से होने वाली एक गफलत है। अभी आज का दिन आप मिसाल के तौर पर ले लें, आज आपको पता है ईसाइयों की ईद का दिन है, क्रिसमस डे के नाम से वो मनाते हैं, क्रिसमस डे के नाम पर वो मनाते हैं। कितने मुसलमान हैं अपने दोस्त अहबाब को हैप्पी क्रिसमस भी कहते हैं, मैरी क्रिसमस भी कहते हैं, सब कहते हैं, और अगर आप उनसे पूछिए तो वो कहते हैं कि भाई दिल तो हमारा पूरी तरीके से ईमान है, हमारे दिल में उनके अकीदे से इत्तेफाक की कोई बात नहीं, हम जबान से सिर्फ कह रहे हैं हमारा दिल तो ईमान पर मुतमईन है। याद रखें जिन आमाल को अल्लाह ताला ने नीयत और जाहिर दोनों से जोड़ के रखा है उनमें से किसी एक पर इक्तिफा आप कर लेते हैं तो आपका अमल अमल नहीं है। आपको दिल में उसे गलत समझकर जबान से उसे अच्छा कहने की इजाजत इस्लाम ने नहीं दी है, दिल में एक गलत अकीदा तसव्वुर करके जबान से मुबारकबाद देने की इजाजत इस्लाम ने आपको नहीं दी है। यह तो मौका है कि आप अच्छे अंदाज से उनको समझाएं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम खुदा नहीं थे, न खुदा के बेटे थे, वो तो अल्लाह के रसूल थे, उसी तौहीद के दाई बनकर आए थे, वही अल्लाह ताला की शरीयत पे अमल करवाने आए थे जैसे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं। और ये भी कि हजरत ईसा ने खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने की अपने मुत्तबईन ईसाइयों को दावत दी है, ये पैगाम आम करने का ये वक्त है। इसके बजाय लोग कहते हैं क्रिसमस की मुबारकबाद दे रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हमारा दिल मुतमईन, हम ईमान पर, हम उनकी इबादत से मुतासिर नहीं, हम उनके अकीदे से मुत्तफिक नहीं है, बस जबान से, चूंकि एक माहौल है, करना पड़ता है, तिजारती ताल्लुकात है, कंपनी में हम साथ हैं, पड़ोस में साथ में रहते हैं, वगैरह वगैरह। इस्लामी शरीयत एक बात कहती है कि गैरों के साथ चाहे जितना आप हुस्न सुलूक करना चाहें इस्लाम की नजर में पसंदीदा है, लेकिन जहां एक बातिल अकीदा हो, जहां कोई गलत इबादत होती हो, वहां आपको उससे दूर रहना चाहिए, और अगर आपका इख्तियार है तो उसे समझाना बतलाना चाहिए। इस्लामी शरीयत आपको यह बताती है। हाजिरीन गिरामी, यह मसला यही दिल के मामले को न समझने का नतीजा। पहली बात जो मैंने रखी उसको याद रखें कि हम जो भी अमल करते हैं उसमें दिल की मुआफकत जरूरी है। दिल हाजिर ना हो या दिल मुआफिक ना हो तो फिर इस्लामी शरीयत की नजर में वो अमल अमल नहीं होता है, यानी अल्लाह के पास काबिल कबूल नहीं होता है। और बिल्कुल इसी तरह अगर कोई आदमी ये कहे मैं दिल से तो मुतमईन हूं ईमान पर, लेकिन जाहिर से गलत काम, गैर मुस्लिमों की ईद और त्यौहार के मौके पर उनकी ऐसी मुबारकबाद दे जिनसे उनकी हिम्मत अफजाई हो, उनकी खुशी में शिरकत और शिरकत वाली बात हो, तो ये इस्लामी शरीयत की नजर में ये सही तर्ज अमल नहीं। और आदमी का ये कहना कि मेरा दिल तो ईमान पर है, ये उसके दिल के मुतमईन होने की अलामत नहीं, उस बंदे ने अभी जाहिर और बातिन का जो रिश्ता है, जाहिर और बातिन में जो मुताबकत और मुआफकत होनी चाहिए, इस मामले को उसने अभी समझा नहीं है। हाजिरीन गिरामी, मैंने ये बात आपके सामने रखी कि कल्बी इबादतों में पहली किस्म वो इबादत है दिल की जो हम दीगर आमाल के अंजाम देते हुए दिल की हिस्सेदारी के तौर पे करते हैं। वहीं ये बात भी याद रखें कि कुछ इबादतें ऐसी हैं कि हमारा जाहिर, हमारे आजा, हमारे हाथ पैर, हमारी जबान, हमारी आंख, हमारे दीगर आजा, चाहे वो कोई अमल ना कर रहे हो लेकिन फिर भी बंदे के दिल में इबादत का वो सिलसिला जारी रह सकता है और जारी रहना चाहिए। दिल से वो इबादतें हम और आपको अपनी जिंदगी के अंदर रखनी चाहिए। वो कौन सी इबादतें हैं, वो कौन सी इबादतें हैं? सबसे पहली तो ये बात कि अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत हमारे दिल में होनी चाहिए। अल्लाह की मोहब्बत दिल की जो इबादतें उसमें सबसे अजीम इबादत है।
اللہ سے محبت کا مطلب یہ ہے کہ دل ہمیشہ میرا اور آپ کا اللہ تعالیٰ کی طرف مائل رہے، اللہ تعالیٰ کی طرف میرا اور آپ کا دل مائل رہے، اور پھر اس کے نتیجے میں ہر وہ بات جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ ہو، مجھے پسندیدہ لگے، آپ کو پسندیدہ لگے، ہر اس بات سے مجھے بھی محبت ہو جو بات اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے، اور محبت کا ثبوت اس طرح ہو کہ وہ اعمال میں جس قدر کر سکتا ہوں کرنے کی کوشش کروں، اس لیے کہ محبت کرنے والا اپنے محبوب کے ساتھ اتنی قربت اتنی نزدیکی بڑھانا چاہتا ہے جتنی اس کے اندر استطاعت اور طاقت ہوتی ہے۔ اللہ سے محبت کا بھی تقاضا یہ ہے کہ ہر پل ہمارے دل میں اللہ کی محبت کا احساس بھرا ہوا ہو، ہم اور آپ اس کی لذت محسوس کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کا احساس ہمارے اور آپ کے دل میں ہونا چاہیے، اور یہ ہوگا، یہ ہوگا، بس شرط یہ ہے کہ آدمی اس کو پہچانے کہ یہ بھی دل کا ایک عمل ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ سے محبت کرنی ہے۔ جب یہ محبت بندے کی کو اللہ تعالیٰ سے ہوگی نا، تو پھر ہر وہ عمل آسان ہو جائے گا جس کے کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، اور ہر اس بات سے رکنا آسان ہو جائے گا جس سے رکنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے۔ یہ جو محبت کی کیفیت ہے، یہ اعمال کرتے ہوئے بھی ہونی چاہیے، اور اعمال آدمی نہ بھی کر رہا ہو اپنے اعضاء سے، ظاہری طور پر کوئی عمل کوئی نیکی نہیں کر رہا ہے، لیکن اس کے اپنے دل کے اندر محبت کا وہ جذبہ موجزن ہو، محبت کا وہ جذبہ بھرپور درجے تک پایا جاتا ہو، بندہ اس کو محسوس کرتا ہو، یہ اللہ تعالیٰ کے لیے کی جانے والی قلبی عبادتوں میں سے عظیم ترین عبادت ہے۔ آج ہم اور آپ ظاہر کے اتنے جو ہے دیوانے کہ ہم اپنے باطن کی طرف سے غفلت کر چکے ہیں، اور وہیں دوسری طرف کچھ لوگ ہیں جنہوں نے یہ مان لیا ہے کہ دلوں کے اندر اللہ کی محبت پیدا کرنے کے لیے تصوف کے سلسلے، صوفیہ کے سلسلے سے جڑنا ضروری ہے۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں۔ یہ جو محبت کی حاضری ہماری اور آپ کی نماز میں ہوتی ہے، یہ نماز اللہ کی محبت والی نماز بن جائے۔ ہم اور آپ جو قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، یہ کلام اللہ، اللہ کی بات ہے، اللہ کی گفتگو ہے، اس سے تلاوت کرتے ہوئے وہ احساس پیدا ہو کہ اللہ تعالیٰ کے کلام کو میں پڑھ رہا ہوں، یہ ہماری دل کی عبادت ہے، دل کی حاضری ہے۔ ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کی محبت کا وہ احساس اپنے دلوں میں پیدا کرنا چاہیے۔ دوسری عبادت، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہمارے دل کے اندر ہونا چاہیے۔ ڈر اتنا ہو کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں سوچے اور پھر کسی نافرمانی کی طرف ذہن جائے، تو جب جب اسے کسی نافرمانی کی طرف ذہن مائل کرے، نفس اس کا کھینچے، دنیا دعوت دے، شیطان اسے مائل کرے، اللہ کا ڈر اس کے دل میں اس قدر زیادہ ہو کہ مارے خوف کے وہ برائی سے رک جائے۔ اللہ کا ڈر اتنا ہو کہ بندہ آگے نہ بڑھ پائے، خوف اپنے دل کے اندر اللہ تعالیٰ کا ایسے بٹھائے کہ ہر وہ بات جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے نفس کھینچتا ہے، شیطان دعوت دیتا ہے، اور یہ دنیا کی رنگینیاں دعوت دیتی ہیں، لیکن ہم جانتے ہیں کہ اللہ نے اسے منع کیا ہے۔ وہ غلط کام کرتے ہوئے ہمارے دل میں کھٹک پیدا ہونے سے ابتدا ہو، انجام یہاں تک پہنچے کہ ہم کپ کپا جائیں، کہیں ہم سے یہ نہیں ہو سکتا، ہم نے اس عبادت کو عبادت نہیں سمجھا، ہم نے اس عبادت کو عبادت نہیں سمجھا۔ گناہ کر لینے کے بعد توبہ کو ہم عبادت سمجھتے ہیں، لیکن گناہ کرنے سے پہلے دل کے اندر وہ جو کھٹک پیدا ہوتی ہے، اس پر توجہ دے کر اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا بندہ بنانا، اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا بندہ بنانا، یہ عظیم عبادت میری اور آپ کی زندگی کے اندر تقریباً ناپید ہے، الا ماشاءاللہ، اللہ نے جس کو توفیق دی ہے وہ شاید ڈریں، لیکن دنیا تو یہ نظر آتی ہے کہ آج ہمیں گناہوں سے روکنے والا کوئی جذبہ ہمارے دلوں کے اندر نہیں رہ گیا۔ یہ ہم اور آپ کو اپنے دل کے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا کرنے کی ضرورت ہے۔ اور تیسری اہم عبادت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید کا جذبہ۔ مومن کبھی بھی اللہ تعالیٰ سے مایوس نہیں ہوتا، اسے پتا ہے کہ یہ دنیا اور دنیا کی ہر ایک چیز اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے اختیار میں ہے، وہی مالک الملک ہے، ہر قسم کی بادشاہت اور اختیار صرف اسی کے پاس ہے، وہ جانتا ہے، اسی لیے ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید لگائے رہتا ہے۔ کتنے ہی مشکل حالات آ جائیں، کتنے ہی مایوس کن حالات کیوں نہ آ جائیں، وہ اللہ تعالیٰ سے مایوس نہیں ہوتا، اس کا دل اللہ تعالیٰ کی طرف لگا رہتا ہے، اور صرف اللہ تعالیٰ کی طرف لگا رہتا ہے کہ وہی کر سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف دل ہمیشہ مائل اس طرح رہتا ہے کہ امید اس کی زندہ رہتی ہے، اور وہ امید اللہ تبارک و تعالیٰ سے جوڑے رکھتا ہے۔
अल्लाह ताला से उम्मीद वाबस्ता करके रखता है, मायूस कभी नहीं होता है। ये एक मोमिन की सिफत है। अब होता यह है कि जिस तरह नेकी करते हुए, जिस तरह बुराई करते हुए अल्लाह ताला का खौफ उसे रोक लेता है, नेकी करते हुए ये उम्मीद का जज्बा उसके शौक को और ज्यादा बढ़ाता है। इसलिए कि उसे यकीन है दुनिया में कोई भी ऐसा हो सकता है, दुनिया में अमानतदार से अमानतदार इंसान भी मजदूरी कराने के बाद धोखा दे सकता है, लेकिन हमारा ये यकीन, हमारी उम्मीद अल्लाह से ऐसी है कि अल्लाह ताला तो वो है कि बंदा अमल करके खुद भूल जाए, लेकिन अल्लाह ताला उस अमल को याद रखकर बंदे के सामने लाके हाजिर करेगा और उस नेकी का भी अल्लाह ताला बदला देगा। हम इस उम्मीद पर अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, इस यकीन के साथ इबादत करते हैं। हाजिन गिरामी, ये जो तीन जज्बे हैं, इन तीन जज्बों को साथ साथ चलना चाहिए। अल्लामा इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने इन इबादतों की हकीकत बयान करते हुए बड़ी प्यारी बात लिखी, कहा कि ये जो तीन जज्बे, मोहब्बत का जज्बा, खौफ का जज्बा, उम्मीद का जज्बा, ये तीनों मिलकर, इनकी मिसाल एक परिंदे जैसी है। एक परिंदा अगर उड़कर एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक जाना चाहता है तो एक तो उसका सर होता है, बाजू दो उसके पर होते हैं, जो दो बाजू होते हैं जिनको वह हरकत देता हुआ अपना सफर जारी रखता है, और उसका सर है जो उसकी मंजिल का रुख मुतय्यन करता है। इब्न कय्यिम ने लिखा, अल्लाह की मोहब्बत परिंदे के सर का मुकाम रखती है, और खौफ और रजा यानी अल्लाह ताला का डर और अल्लाह ताला से उम्मीद का यह जज्बा परिंदे के फड़फड़ाने वाले परों की तरह है। जिस तरह दोनों पर बराबर काम करते रहें तो परवाज मुतवाजिन रहती है, उड़ान ठीक ठाक रहती है, परिंदा ठीक ठाक उड़ता रहता है, और सर अगर सही सिमत में रुख रहे तो बराबर वो अपनी मंजिल की तरफ उड़ता हुआ जाता है। मोमिन के दिल में भी अगर ये तीन जज्बात बराबर पाए जाएं, मोहब्बत उसकी रहनुमा होती है, खौफ और रजा उसके मददगार और मुआविन होते हैं, और बंदगी का सफर बंदा तय करता चला जाता है। हाजिन गिरामी, आज हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर इन इबादतों की तरफ से बड़ी गफलत है। हमारे और आपके दिल में ये मोहब्बत का एहसास हर पल होना चाहिए, लेकिन हमारे दिलों पर गफलत की मार है। हमारे और आप में से बहुत सारे के दिलों पर अल्लाह ताला की नाफरमानी के नतीजे में वो निशान लगे हैं, वो धब्बे लगे हैं, जो इस रोशनी को, अल्लाह के मोहब्बत की रोशनी को महसूस करने से महरूम नजर आते हैं हमारे और आपके दिल। हाजिन गिरामी, हम और आपको इस बात की तरफ तवज्जो देने की जरूरत है। आप ये बात याद रखें, कल्बी आमाल, कल्बी इबादतें जो बंदा अल्लाह तबारक व ताला के लिए अंजाम देता है, इन इबादतों में कई इबादतें ऐसी हैं कि बंदा अगर वो अपने अंदर पैदा कर लेता है, दुनिया का सबसे ताकतवर इंसान और दुनिया का सबसे ज्यादा बेनियाज इंसान बन सकता है। कल्बी इबादतों में से एक अहम इबादत तवक्कुल, अल्लाह तबारक व ताला पे भरोसा है, अल्लाह तबारक व ताला पर यकीन है, मेरा नफा मेरा नुकसान सिर्फ अल्लाह ताला के इख्तियार में। हां, असबाब की दुनिया में बहुत सारे लोगों के इख्तियार में बजाहिर नजर आता है कि वो मेरा नुकसान कर सकते हैं, असबाब की दुनिया में बजाहिर नजर आता है कि वो मेरा फायदा कर सकते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि वो मामला उनके इख्तियार में होकर भी उनके इख्तियार में नहीं, अल्लाह ताला के इख्तियार में। अल्लाह ना चाहे कोई नफा भी नहीं पहुंचा सकता, अल्लाह ना चाहे कोई नुकसान भी नहीं पहुंचा सकता। लिहाजा एक बंदे का तवक्कुल इन जाहिरी असबाब, इन जाहिरी चीजों से ज्यादा अल्लाह तबारक व ताला पर होना चाहिए, भरोसा सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला पर होना चाहिए। इसीलिए अहले इल्म ने यह बात लिखी है, अहले इल्म ने यह बात लिखी है कि तवक्कुल अल्लाह ताला की बंदगी में सबसे बुनियादी इबादत है। तवक्कुल अल्लाह ताला की जो इबादतें होती हैं उनमें सबसे बुनियादी इबादत है, और हम और आप जो इबादतें अंजाम देते हैं, दे रहे हैं, उनमें कल्बी इबादत के तौर पर अगर आप देखें तो हमारी और आपकी रोजमर्रा की जिंदगी में अंजाम पाने वाली अजीम तरीन यह इबादत है तवक्कुल। हम और आप अल्लाह तबारक व ताला पर भरोसा करने लग जाएं, इससे क्या होगा पता है? जब बंदे के दिल में वाकई मानों में तवक्कुल होगा, या दूसरे अल्फाज में तवक्कुल, जब दिल तवक्कुल की इबादत को अंजाम देने वाला होगा तो खतरा आने से पहले भी उसका अल्लाह पे भरोसा होगा, खतरे में मुब्तला होकर भी अल्लाह पर भरोसा होगा, और खतरा टल जाने के बाद भी उसका दिल अल्लाह तबारक व ताला से जुड़ा रहेगा। यह एक मुसलसल इबादत है, तसलसल के साथ होने वाली इबादत है। तवक्कुल का वो जज्बा जो मेरे और आपके दिल के अंदर है, हमारा भरोसा अल्लाह तबारक व ताला पर है।
कई बार ऐसा होता है अल्लाह ताला ने दुनिया में जो असबाब दिए, मजबूत सहारा हमारे पास होता है, ऐसे मौके पे इंसान का दिल तवक्कुल की तरफ से गाफिल होके सबब से जुड़ने लगता है। यहां अपने आप के दिल को संभाल कर फिर से अल्लाह ताला ही पे तवक्कुल को मजबूत करना, यह कल्बी इबादत है। सबब और सहारा चाहे जितना मजबूत हो, लेकिन मेरा भरोसा तो अल्लाह तबारक व तआला पर है। और कई बार ऐसा होता है कि आदमी जाहिरी जो दुनिया के असबाब हैं उन असबाब से महरूम होता है, ऐसे मौके पे इंसान के दिल में तवक्कुल खत्म होने लगता है, मायूसी का जज्बा आने लगता है। ऐसे मौके पर भी यहां कल्बी इबादत को संभालने का मौका है। हम ये कहेंगे कि इस असबाब में से कोई सबब मेरे पास नहीं, लेकिन मुसब्बिबुल असबाब जो मेरा रब है उस पर तवक्कुल ही मेरा सबसे बड़ा सबब है और तवक्कुल ही मेरा सबसे बड़ा सहारा है। अल्लाह तबारक व तआला पे तवक्कुल उस वक्त भी करें जब असबाब हो, तब भी आप तवक्कुल की हिफाजत करें। जब असबाब सरे से ना हो, तब भी अल्लाह तबारक व तआला पे तवक्कुल करें। भरोसे की वो जो कैफियत है, ये हम और आपको अपने दिल के अंदर पैदा करनी चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यही हकीकत याद दिलाते हुए फरमाया, अलैसल्लाहु बिकाफिन अब्दा, क्या अल्लाह ताला अपने बंदे के लिए काफी नहीं? दुनिया में कुछ नहीं, सारी दुनिया मुखालिफ है, लेकिन अलैसल्लाहु बिकाफिन अब्दा, दुनिया सारी तुम्हारी मुखालिफ हो जाए लेकिन वाकई तुम्हारा अल्लाह पे तवक्कुल हो तो क्या अल्लाह ताला तुम्हारे लिए काफी नहीं होगा? क्या अल्लाह ताला तुम्हारे लिए काफी नहीं होगा? हाजीने गिरामी, इस्लामी शरीयत का यह मसला याद रखें कि तवक्कुल इस्लामी शरीयत की नजर में अजीम तरीन कल्बी इबादत है जो बंदा अपने दिल से अंजाम देता है और जिसके नतीजे में अल्लाह तबारक व तआला के पास वह हर हाल में बंदगी की हालत में जिंदगी गुजारने वाला बंदा करार पाता है। हाजीने गिरामी, हमारी और आपकी जिंदगी में जो कल्बी इबादतें होनी चाहिए उनमें से एक इबादत है इनाबत। अरबी जबान में इसको कहते हैं इनाबत, और उर्दू में अगर हम कहें तो उसका मफहूम यह होता है कि हमारा और आपका दिल हमेशा अल्लाह की तरफ माइल रहना चाहिए, अल्लाह की तरफ माइल होना चाहिए। यह मोहब्बत का नतीजा है, यह इनाबत की जो इबादत है, तवज्जो अल्लाह ताला की तरफ होनी चाहिए, हमारा दिल अल्लाह की तरफ माइल होना चाहिए। यह जो दिल का मैलान है, दिल का रुझान है, दिल का एक तरफ लग जाना जिसे हम कहते हैं, दिल कहां लगना चाहिए? अल्लाह ताला से हमेशा जुड़ा रहना चाहिए। यह इनाबत की कैफियत के बंदा हमेशा अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे हो, अल्लाह ताला की तरफ माइल हो, सब तरफ से मुंह मोड़कर अल्लाह ताला ही की तरफ लगा हुआ हो। जैसे हम और आप अपने रोजमर्रा की जिंदगी में कहते हैं घर में मेरा दिल नहीं लग रहा है, कई मर्तबा हम और आप कहते हैं कुछ खाने पीने में बिल्कुल आज मेरा मन नहीं, मेरा दिल नहीं है, आदमी कहता है आज खेल कूद में मेरा मन नहीं है। इस्लामी शरीयत हम और आपको यह बताती है कि आदमी की असल तवज्जो इनाबत की जो कैफियत हमेशा अल्लाह ताला की तरफ लगी रहनी चाहिए, अल्लाह तबारक व ताला ही से लौ लगी रहनी चाहिए हमारे और आपके दिल के अंदर, हम अल्लाह ताला ही की तरफ माइल रहें। ये अल्लाह तबारक व ताला की इबादतों में से बड़ी अजीम इबादत है, कल्बी इबादतों में इसका बड़ा ऊंचा मुकाम है। हाज़िरीन गिरामी, आप प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए दीन की तालीमात को सुनेंगे, सीखेंगे। इस्लामी शरीयत हम और आपको बताती है कि हमारी जो दिल की इबादतें हैं, इन इबादतों में हमसे बड़ी अजीम कोताहियां हो रही हैं, और इन सब में आगे बढ़कर अजीम तरीन इबादत आती है इखलास की कैफियत। कोई भी अमल करें, मैंने जैसे बताया आपको कि एक अमल तो वो है, ये कल्बी इबादत वो है जो दूसरे अमाल के साथ मिलकर होती है, और दूसरी नौईयत की कल्बी इबादतें वो हैं जिनमें जाहिर का कोई दखल नहीं होता, जाहिर का कोई दखल नहीं होता। जब जाहिर का दखल नहीं होता तो उसमें रियाकारी का इम्कान भी नहीं होता। जो कल्बी इबादतें हैं वो खालिस अल्लाह ताला के लिए होती हैं, हमारा तवक्कुल, हमारी मोहब्बत, हमारा डर, हमारी उम्मीदें, हमारा अल्लाह तबारक व ताला की तरफ माइल होना, ये सारी की सारी कैफियतें, खशियत, अल्लाह के सामने खुदो झुक जाना, दिल से हम आजिज बने रहे अल्लाह ताला के सामने, सारी दुनिया से बेनियाज होकर अल्लाह ही से अपना सारा मामला जोड़ लें, ये सारी इबादतें वो होती हैं कि इनका कोई जाहिर नजर नहीं आता, नतीजे में इनमें रियाकारी पैदा होने का इम्कान भी नहीं होता, बंदा अपने इस अमल की हिफाजत कर ले जाता है। लेकिन अगर कल्बी इबादतों की पहली किस्म की बात करें, यह वो इबादत है कल्बी इबादतों में से जो जाहिरी इबादतों के साथ जुड़ी है,
नमाज में दिल की हाजिरी, रोजे में हमारी दिल की हाजिरी, जकात देने में हमारे दिल की हाजिरी, हज में, उमरे में, दीगर इबादतों में, फजीलतों में, अच्छे कामों में हमारी दिल की हिस्सेदारी। याद रखें, अगर इन कल्बी इबादतों में भी हम इखलास की दौलत की हिफाजत कर ले जाएंगे, छोटी छोटी इबादतें बहुत बड़ा बड़ा अजर मुझको और आपको दिलाएंगे। आप जानते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के बहुत सारे वाकियात सुनाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुनाए हुए वाकियात में से दो वाकियात, पहला वाकिया ये कि एक आदमी रास्ते से गुजर रहा था, रास्ते में दरख्त की एक टहनी जरा नीचे झुकी हुई थी, उसने सिर्फ ये सोचा ये झुकी हुई टहनी रास्ते से गुजरने वाले लोगों को तकलीफ दे सकती है, उसने उसकी डाली काट दी। आपको पता है नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वह अजनाहा इमातुल अदा अनि तरीक, ईमान का जो सबसे छोटा शोभा, सबसे कमतर शोभा या सबसे आखिरी जो दर्जा है वो ये है कि रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटा दे। बज़ाहिर उसने एक सबसे छोटा अमल अंजाम दिया, लेकिन अल्लाह के नबी फरमाते हैं अल्लाह तबारक व तआला ने उस बंदे की इस नेकी के बदले में उसे जन्नत अता कर दी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल ही का वाकया बयान किया, एक प्यासे बदकार औरत ने या दूसरी रिवायत में एक इंसान ने एक प्यासे कुत्ते को पानी पिलाया, एक जानवर को पानी पिलाने के नतीजे में अल्लाह ताला ने उसे जन्नत अता कर दी। ये अल्लाह के नबी ने बयान किया। शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने इस किस्म की कुछ वाकियात नकल करने के बाद लिखा है कि शरई अहकाम और शरीयत की तरतीब के एतबार से कुत्ते को पानी पिलाना एक मामूली सदका है, और रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटा देना यह भी एक दर्जे का काम है, वो बहुत बड़ी नेकी नहीं है, बहुत बड़ी फजीलत का काम नहीं है, लेकिन फिर भी इन दोनों के मगफिरत का सबब बनने वाली चीज क्या है? कहा उनके इस जाहिरी अमल के साथ उनके दिल की जो कैफियत थी, इखलास का जो कमाल था, अल्लाह ताला की रजामंदी हासिल करने की जो तड़प थी और लोगों की खिदमत करने का जो जज्बा था वो इस कदर ज्यादा ऊंचे दर्जे का था कि जाहिर में अमल छोटा होकर भी कल्बी इबादत या दिल की कैफियत की वजह से इस कदर ऊंचा अमल बन गया कि अल्लाह ताला ने उसको पसंद किया और इसके बदले में उनको जन्नत अता फरमा दी। हाजीन गिरामी, हमारी और आपकी जिंदगी में, हमारी और आपकी जिंदगी में यह कैफियत हमेशा रहनी चाहिए, हम कल्बी इबादतों की तरफ तवज्जो दें, चाहे वो कल्बी इबादत, दिल की वो इबादत दूसरे अमाल से मिलकर हो या फिर ये कि दूसरे अमाल से जाहिर से मुताल्लिक ना हो, सिर्फ हमारे बातिन से मुताल्लिक हो। हर दो किस्म की कल्बी इबादतों को पूरी यकसुई के साथ अंजाम देने की कोशिश करें। खुतबे के आगाज में मैंने आप हजरात के सामने जो आयत पढ़ी उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनों की एक बड़ी अजीम सिफत बयान की। अल्लाह ने फरमाया वल्लदीन युतून मा आतौ व कुलूबुहुम वजिला अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन, ये लोग ऐसे हैं कि वो जो करते हैं, करने को तो कर देते हैं लेकिन करने के बाद डरते रहते हैं कि क्या होगा पता नहीं अल्लाह ताला के पास जाने के बाद। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा अल्लाह के नबी इन आयतों में क्या किसी ऐसे आदमी का तज़किरा हो रहा है जो चोरी करता है, जिना करता है, कत्ल करता है और गुनाह करने के बाद अल्लाह ताला से डरता रहता है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यबनत सिद्दीक, ऐ सिद्दीक की बेटी, अबू बकर सिद्दीक की बेटी है आयशा, ये मामला उन लोगों का नहीं जो चोरी करते हैं या जिना करते हैं, कत्ल करते हैं और डरते हैं, ये उन मोमिनों की कैफियत है जो रोजा रखते हैं, नमाज पढ़ते हैं, सदका करते हैं लेकिन फिर भी अल्लाह तबारक व ताला से डरते रहते हैं, कभी अपने अमाल की वजह से धोखे में मुबतला नहीं होते, वो अल्लाह से डरते रहते हैं कि कबूल भी होगा कि नहीं होगा। अल्लाह ताला से किस्म का ताल्लुक उस वक्त भी जुड़ा रहता है जब अमल करके फारिग हो चुके होते हैं। हाजिर गिरामी, हमारी और आपकी जिंदगी में इबादतों में जो खलल है उसको सुधारने की जरूरत है। इस उनवान से मुताल्लिक कई बातें पिछले दो तीन जुमा के अंदर मैंने आपके सामने यहां रखी, कई जुमात में आपके सामने बातें आई, उसी सिलसिले का यह आखिरी उनवान आपके सामने मैंने रखा है और वो बात यही है कि हम कल्बी इबादतों की तरफ तवज्जो दें, दिल की हमारी इबादतों की तरफ तवज्जो दें। हम जाहिरी मेहनत जितनी कर रहे हैं, जाहिरी इबादतें जितनी कर रहे हैं, इनकी कैफियत को बढ़ाने के लिए हमें अपनी कल्बी इबादतों को संभालना पड़ेगा, कल्बी इबादत करने का सलीका सीखना पड़ेगा और उसी के मुताबिक अपनी जिंदगी में अल्लाह ताला की बंदगी के तकाजों को पूरा करना पड़ेगा। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला
مجھے اور آپ سبھی حضرات کو تمام سامعین کو جو کچھ ہم نے کہا ہے کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اللہ تعالی کا سچا عبادت گزار بندہ بنائے, ہماری عبادتوں میں ترقی عطا فرمائے, ہمیں اپنی عبادتوں کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے. عبادات, معاملات, اخلاق, زندگی کے سارے ہی میدانوں میں اللہ تعالی کے سچے بندے اور نبی کے سچے متبع بننے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت پہ بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.